हमारे पास KUV 100 आई है। इसमें इंजन वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा है। जैसे हम स्टार्ट करते हैं ऐसे इंजन पूरा डक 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 की आवाज़ आती है और इंजन की वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा है। फिर डायग्नोस करेंगे इस गाड़ी को, देखेंगे क्या फॉल्ट निकलता है। और क्या वीडियो में देखें जैसे इंजन की वाइब्रेशन कितनी ज़्यादा है। अभी हम इसकी फिटिंग खोलेंगे, एयर फिल्टर की पाइप रिमूव करेंगे। उसके बाद पाइप रिमूव हो गई है। अब इंजन सील निकालेंगे। अभी हम 1 बाय 1 कपलर खोल के गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करेंगे कि हमारा कौन सा इंजेक्टर वर्किंग में है, कौन सा इंजेक्टर वर्किंग में नहीं है। इंजेक्टर कपड़ा खोला, गाड़ी हमारी बंद हो गई, इसका मतलब हमारा ये इंजेक्टर वर्किंग में है। इसी तरह 2 नंबर करेंगे और इसी तरह 3 नंबर करेंगे। अभी 2 नंबर को खोल के चेक करेंगे। जैसे कपड़ा खोला गाड़ी बंद हो रही है। हमारे तीनों इंजेक्टर काम कर रहे हैं। अभी हम इनका लीक टेस्ट चेक करेंगे। फिजिकली चेक कर रहे हैं पाइप खोल के, और हम पाइप लगा के चेक करेंगे कौन से इंजेक्टर का बैक फ्लो ज़्यादा है। हमारा 3 नंबर थोड़ा ज़्यादा फ्लो कर रहा है, तो ऑलमोस्ट ठीक है, इतना ज़्यादा भी नहीं है लेकिन ठीक है ऑलमोस्ट। हमें यहाँ पे तो कुछ नहीं मिला। अभी मेरे गियरबॉक्स साइड जाएंगे, देखेंगे वहाँ पे क्या मिलता है हमें। गियरबॉक्स का कवर खोला तो फाइनली हमें फॉल्ट मिल गया। जो इंजन वाइब्रेशन कर रहा था, इसमें क्लच प्लेट है जो उसका प्रेशर प्लेट के स्प्रिंग होते हैं और क्लच प्लेट के स्प्रिंग डैमेज हो चुके हैं पूरे। उसकी वजह से हमारी गाड़ी वाइब्रेशन कर रही थी, इंजन ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा था। ये हमारे क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट चेक कर सकते हैं।